बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है दोस्तों, ठीक ठाक हो? उम्मीद करदा कि सारे ठीक होणगे। हाँ जी, तो असीं लैके आ गए नवीं वीडियो। ठीक है, 260 मैसी आपे ही चक्कर कट्टी जांदा। ठीक है, तो अगर वीडियो चंगी लगदी होवे तो लाइक कर दिओ, ना चंगी लगे तो डिसलाइक कर दिओ। तो वीडियो के नज़ारे लो तो सानू अगली वीडियो तक इजाज़त दे दिओ। अल्लाह हाफिज़।